ये है टिकट काउंटर और हमको 15 रिंगेट का टिकट मिला है यहाँ पर दर्शन करने का। और ये है अंदर अंदर गुफा में जा रहे हैं। ये है भगवान कृष्ण ने रथ को चला रहे हैं। मंगल भगवान विष्णु मंगल गरुड़ ध्वज मंगल पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनोहरि। यो हो गुफा, कोलालमपुर मलेशिया बातू के टेम्पल गुफा। इसके अंदर अभी हम जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। यह है गुफा के अंदर प्रवेश। वाओ, सो नाइस है। पुरुषोत्तम, ये है भगवान का लीला। माथि त्यस्तो डाँडो छ, उँधो हेरेर के छ हैं? जय हो। इमेजिंग, ये जो गुफा है वास्तव में माथि त्यस्तो डाँडो छ, यहाँ तल यस्तो गुफा। चमत्कारै हो यो प्रभु, हे नारायण। माथि त्यस्तो डाँडो छ, यहाँ यस्तो गुफा छ प्रभु। भगवान की लीलाएं। अर्जुन जा रहे हैं रथ में बैठ के। जय दीन दयाला। ये है कुंभकर्ण सुतेको गुफा र यो कुम्भकर्णलाई उठाउनलाई ढोल नागरी भोजन हात्ती सब उडाएर कुम्भकर्णलाई उठाउँदैछ। यो कुम्भकर्ण रामायणको लीलामा कुम्भकर्णलाई, रावणको भाइ कुम्भकर्णलाई वरदान मिलेको थियो नि त। ब्रह्माजीको वरदान मिलेको थियो, 6 महिना सुत्ने 6 महिना खाने। तो यो कुम्भकर्ण ये है ऋषि मुनि एक गुफा। वास्तवमा म धन्य भएँ आज यहाँ आएर। हे प्रभु, हे नारायण। ये है राम जी की सेना, हनुमान जी, भगवान राम। जय श्री राम। भगवान राम, हनुमान, लक्ष्मण। भगवान राम, हनुमान, लक्ष्मण और राजा दशरथ। जय हो। ये गुफा के अंदर तो संपूर्ण रामायण छुपी हुई है। वाह प्रभु। यो भगवान रामलाई यमुना पार गराइरहेका केवटियाले। भगवान राम, सीताराम, लक्ष्मण। र यो चाहिँ जब भगवान चित्रकूट में थे तो उस टाइम में भरत
भरत जी भगवान राम के खड़ाऊ लेके चित्रकूट में मिलने के लिए आए थे, सभी अपने भाई और मंत्रियों के साथ। यह है पुष्पक विमान रावण। रावण सीताजीको अपहरण गर्छ। यो चित्रकूटबाट र अयोध्या श्रीराम सीताराम जय सियाराम। अमेजिंग। हे प्रभु, लीला अपरंपार है। हैं? राजकुमार 15 रुपियाँ तिरेको मनखत त लाएन नि। अब बाहिर त्यस्तो डाँडोभित्र कस्तो छ, वास्तवमा हेर्न खोजेको मैले यही हो, यही देखाउन ल्याएको। यो हेर चमत्कार, यो भगवानको लीला। अब यो डाँडामाथि अब हामी सिँढी चढेर माथि जाँदैछौँ। अपरम्पार छ यो लीला, अपरम्पार छ प्रभु। जय हो। रावणको सभामा अङ्गद शान्तिदूत बनेर गएर शान्ति प्रस्ताव लिएर जाँदाखेरि रावणले अपमान गरेपछि अङ्गदले आफ्नै पुछारबाट सिंहासन बनाएर र रावणलाई जाने सम्बोधन गरेका छन्। यो बडा विचित्र कहानी छ। हरि बोल। जय श्री राधे, जय श्री राम, जय श्री राम। जय हो प्रभु। ये लीला अपरंपार है, ये लीला अपरंपार है प्रभु। यो जुन गुफा छ नि, रामायण से जुड़ी पूरी कहानी है इसमें। जय श्री राम। इस गुफा को देखने के बाद तो अब विश्वास हो गया कि भगवान साक्षात है इस पृथ्वी पर। अब नीचे रावण की सभा है। अब इधर से हम जा सकते हैं। इधर जाने के लिए वर्जित किया गया है, बंद किया गया है, इधर नहीं जा सकते। तो हम कुल मिला के इधर जा सकते हैं। यो पहाड़, वाह रे प्रभु, आपकी लीला अपरंपार है प्रभु। जय हो। तो इस गुफा में अभी हम कंटिन्यू जा रहे हैं। ये वास्तव में बहुत सीरियस है। ये बहुत ऊंचा है, ये पकड़ के चलना पड़ेगा, गिर जाएंगे। तो हम जा रहे हैं अभी ऊपर। जय श्री राम, जय हो। यो एउटा डाँडाभित्रको पहाड़ के अंदर का गुफा है। पहाड़ के अंदर का इस गुफा है। इस गुफा का चमत्कार जो है बड़ा विचित्र है। हरि बोल। अभी हम ऊपर जा रहे हैं, सीधा नीचे से आए हैं, अभी ऊपर जा रहे हैं और ऊपर जा रहे हैं। ऊपर क्या चमत्कार है। जय हो प्रभु, जय हो। अपरंपार है ऐसी लीला। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। के उड्दैछ। जय हो। ल, कुल मिलाएर अभी हम पूरे ऊपर आ गए हैं नीचे से। ये एक प्रकार का पूरा पत्थर का गुफा है, पत्थर ही पत्थर है। तो और ऊपर जा रहे हैं और अंदर। जय हो। ओम त्र्यंबकं यजामहे उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युमोक्षाय। ये है शिवलिंग। जिस शिवलिंग का भगवान राम ने पूजा था,
वही शिव बनी आज साक्षात दर्शन हो गया। धन्य हो गया मेरा जीवन, धन्य है प्रभु, आपकी लीला अपरंपार है। जय हो। अभी हम अब इस गुफा से जुड़ी हुई कहानी जो है वो बहुत ही रोचक कहानी है। इस गुफा में आने के लिए ब्रह्मा, शिव या बड़े बड़े देवता भी तरसते हैं। आज हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है इस गुफा में आने का, जिस गुफा में भगवान श्री राम ने वास किया था। जय श्री राधे। ये जो नीचे है, नीचे से हम अभी ऊपर आए हैं, बहुत ही ऊपर आए हैं। लगभग अगर ऐसे देखा जाए तो लगभग 4-5 मंजिला ऊपर, अंदर ही अंदर गुफा में, अंदर ही अंदर गुफा में। तो अब जो है हम जा रहे हैं दर्शन करने अंदर, भोलेनाथ जी का दर्शन। जय शिव शंभु, जय पशुपतिनाथ। ये है गुप्त शिव जी का गुफा। हरि बोल। ओम त्रायंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव वंदना मृत्यो मोक्षमामृतात्। ओम नमः शिवाय। जय श्री राधे। ये अभी हम उस गुफा के अंदर आए हैं जहाँ पर भगवान श्री राम आके रहे थे, और यहाँ पर साक्षात भोलेनाथ जी ने शिव जी, राम जी, लक्ष्मण या संपूर्ण हनुमान सेना को दर्शन दिया था शिव जी ने। तो ये वो प्राचीन मंदिर है। हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। हे वैष्णवों में महावैष्णव भोलेनाथ, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंद गोप कुमाराय गोविंदाय नमो नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपति, गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते।
तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय। अब गुफा से बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि ये गुफा बहुत ही सुंदर प्राकृतिक गुफा है, जो मलेशिया स्थित बातुके मंदिर में है। और यहाँ पर वैदिक धर्म का बहुत ही सुंदर तरीके से रामायण से संबंधित लीलाओं को प्रस्तुत किया गया है। बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सुंदर है। जय शिव शंभु। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय हो। अब हम जो है इस गुफा से नीचे जाएंगे। तो नीचे जाने का जो रास्ता है वो बहुत ही कठिन है। कठिन से कठिन रास्ते को भी हम ये जो है पानी पीने का मशीन है, तो कुछ जल पिया जाए। अब जो है हम इस भगवान शिव की तपस्या स्थली वाला नीचे उतर रहे हैं थली से। तो बहुत ही रास्ता बहुत ही सीधा है। ऐसा रास्ता है कि अभी हमें इस रास्ते से उतरकर वहाँ पर नीचे जाना है। तो ये रेलिंग है, रेलिंग को पकड़ के हम उतरते हैं नीचे। बहुत ही सुंदर जगह है ये, और यहाँ पर आने से एक अलग ही ऊर्जा शरीर में महसूस होता है। बहुत ही सुंदर है। और ये ऐसा जगह है कि हमारी छोटी सी बुद्धि जो है वो सिर्फ कल्पना कर सकते हैं, कल्पना कि ये कितना सुंदर है और कितना आनंद, मन को शांति देने वाला जगह है। और जो है तो मैं लगभग उतर गया हूँ। ये बहुत कठिन जगह था ऊपर जाने का। अभी मैं नीचे उतर गया हूँ। जिस जगह में हनुमान जी, सुग्रीव और लक्ष्मण जी जिस गुफा में आए हैं, जिस गुफा में रहे हैं, जिस गुफा में उन्होंने कई समय बिताए हैं, उस गुफा में आने का जो सौभाग्य है वो आज प्राप्त हुआ है। और इधर भी कुछ नज़ारा है गुफा का, लेकिन उधर जाने के लिए वर्जित किया गया है, उधर नहीं जा सकते। तो ये जो है ये रावण का राजभवन है, जहाँ पर वो सभाएं बैठक किया करते थे रावण। तो लगभग यहाँ पर रामायण से जुड़ी कथाएं हैं। और एक बहुत सुंदर जगह मैंने देखा, ये है अशोका वाटिका।
जहाँ पर सीता मैया बैठी हैं और हनुमान जी जो है एक भगवान राम का हाथ में रिंग और अंगूठी लेके वो सीता मैया के सामने उपस्थित हो रहे हैं। ये बहुत ही सुंदर नज़ारा है। वाव, जय श्री राम। रामायण तो यही यह है, बना रहे थे। अब ये जो है यहाँ पर बड़ा सुंदर है। ये है विभीषण जी। विभीषण जी जो हाथ जोड़ के भगवान राम से, भगवान राम सीता राम लक्ष्मण के शरण में जो है पड़े हुए हैं, क्योंकि रावण ने राजभवन से लात मार के जब निकाल दिया तो विभीषण जी जो है वो सीधा भगवान राम के शरण में आए थे। तो ये बहुत सुंदर ही नज़ारा है। और ये जो है ये सीता स्वयंवर, सीता राम स्वयंवर है, जहाँ पर भगवान राम ने ये जो धनुष है इसको परशुराम ने दिया हुआ राजा जनक को, ये धनुष को तोड़ के जो है सीता माता स्वयंवर का माला लेके भगवान राम को पिलाने आई हैं। तो ये बहुत ही सुंदर दृश्य था। और जब भगवान राम गुरु वशिष्ठ के साथ अयोध्या आए थे उस टाइम में जनकपुर के भवन के बालकनी से जो है सीता माता भगवान राम को देख रही हैं और मनी मन यही सोच रही हैं कि मुझे जो है पति रूप में वरदान अगर मिले तो यही मुझे मिले, ऐसा जो है उन्होंने। और ये वास्तव में सब रामायण से जुड़ी कहानी है। ये ऋषि मुनियों ने जंगल में बहुत यज्ञ अनुष्ठान किए थे, जिसकी रक्षा जो है स्वयं राम और लक्ष्मण ने किए थे। राक्षस लोग ऐसे जो है यज्ञ में बाधा डालते थे, इस तरह से जो है। और ये जो लीला है ये यहाँ पर जो है ये संदीपनी मुनि गुरु वशिष्ठ हैं जो राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न सबको शिक्षा दे रहे हैं। और यहाँ पर जो है ये झूला में बड़ा सुंदर नज़ारा है। झूला में जो है ये भगवान राम का जन्म से जुड़ी लीलाएं हैं। बड़ा सुंदर है, बहुत ही अच्छा है। तो अभी वो ऊपर से, कितनी ऊपर से हम होके आए हैं, बहुत ही सुंदर। इधर भी कुछ गुफा की रास्ते हैं जहाँ पर जो है ये रावण के और भगवान राम के योद्धा हैं। ये जो है ये द्वारपाल जो हैं ये अंदर जाने के लिए ये बैठे हैं। ऐसा लगता है साक्षात बोलेंगे और कुछ रोक भी सकते हैं। अभी मैं अंदर गुफा में जा रहा हूँ। वास्तव में ये गुफा के अंदर क्या है, थोड़ा अंदर जाके देख लूँ तो बड़ा अच्छा लगेगा। बहुत सुंदर, जय हो। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो इधर जो है मैं अंदर जाके आया इस द्वारपाल के आदेश अनुसार। कुछ नहीं केही छैन, त्यही म त्यही हेरेर आएको। हाथी घोडे पाल की जय श्री राम की। ये हाथी घोडे पाल की
जय श्री राम की ये भी एक गुफा है और इस गुफा के नज़र बहुत ही सुंदर है। वराह स्वरूप भगवान की जय। आर्ट्स गैलरी ये है। ये है आर्ट्स गैलरी। बहुत ही सुंदर। पूरा इस गुफा को देखने के लिए आधा घंटा का समय लगता है। तो अंदर बहुत ही सुंदर है, खूबसूरत है। अब जो है मैं बाहर निकल चुका हूँ। जहाँ से मैंने वीडियो शुरू किया था बनाने, वहीं पर मैं वापस आ गया। ये देखिए, ये जो पत्थर का जो पहाड़ देख रहे हैं, इसी पहाड़ के अंदर का गुफा में हम दर्शन करके घूम के आए हैं। बहुत ही विचित्र है, अमेजिंग, बहुत ही सुंदर। जय हो, जय हो। इस पहाड़ के अंदर का गुफा में जाके आए हैं। मैं अभी भी ये सोच रहा हूँ कि ये प्रकृति का चमत्कार बहुत ही विचित्र है। जय श्री राम, जय श्री राम। पैसा मात्र मंदिर ये है हनुमान जी का मंदिर, जहाँ पर बड़े बिग उग्र रूप में हनुमान जी हैं इधर। अब इस गुफा, म्यूजियम गुफा से निकल के हनुमान जी का आशीर्वाद लेके अब हम आगे प्रस्थान कर रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे कबूतर भी हैं और कुछ हनुमान जी के सेना भी है जो बैठे हुए हैं। ये भगवान विष्णु का मंदिर। इस गुफा के अंदर अभी हम पूरा अंदर तक लेके आए। अब इधर जो है भगवान विष्णु का मंदिर है, जहाँ पर अब हम जाएंगे, थोड़ा दर्शन करके आएंगे।